गुड आफ्टरनून डियर स्टूडेंट्स एंड डियर पेरेंट्स, अगर आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं, मुझे देख पा रहे हैं. सो सभी लोगों का नीट का एग्जाम हो चुका है. अभी आप लोग ऑप्शंस ढूंढ रहे हैं अपने लिए एमबीबीएस करने के लिए. बट एज यू ऑल नो दैट इंडिया में बहुत ही कम ऑप्शंस हैं एमबीबीएस करने के लिए. सो टुडे वी आर हियर टू डिस्कस अबाउट not the best but one of the top universities of Russia for your MBBS, Orenburg State Medical University. It is a government university, and why it is the best university for Indian students, we'll discuss it today. So in case agar aap logon ke koi questions aate hain, koi aapke doubts hain, aap log question and answer mein ya fir chat box mein aap likh sakte hain, and maybe during the webinar or after my presentation we will discuss all your questions. Okay, so let us start. Orenburg State Medical University, and why Orenburg State Medical University for Indian students. To kisi bhi university ke liye pata hon karne se pehle, we should always have information about the city and the location kahan pe wo university situated. So Orenburg was founded in 1743. It is a transcontinental city. When I say transcontinental, is it's one part is situated in Asia and another part is situated in Europe. So this is the, in the picture, if you can see, it's a bridge which is connecting the Asian part and the European part. So bridge ke is taraf Europe hai and bridge ke us taraf Asia hai. It is located on a beautiful Ural river and is in border with Kazakhstan. So it's a glimpse of the Orenburg city, the major tourist places, and in the one of the pictures you can see Orenburg State University also, and various tourist destinations in the city. Sardiyon mein ye city ek magical ek land ban jati hai. So it is a very beautiful city, and in winters it becomes just magical. So it is a view in the winters, a bird's eye view. So how to reach Orenburg? So first of all, where is it located? So Orenburg is located at 150 kilometers from Moscow, and it has its own airport, and you take somewhere around 2 hours by flight to reach from Moscow to Orenburg. And there is also a very beautiful railway station, which is like it is a railway center which connects Orenburg to Tashkent, and students can travel again by train also. So climate is extremely continental. When I say continental, is bachchon ke dimag mein kya hota hai ki Russia hai to sardi hi hogi, lekin aisa nahi hai. Wahan pe sardi bhi hai aur garmi bhi hai. Sardiyon mein temperature -20 tak bhi jata hai, ya kabhi kabhar thode dinon ke liye usse zyada bhi, lekin garmiyon mein temperature 40 degrees tak bhi chala jata hai. So both kinds of climates are there. Public transportation city ke andar kafi acha hai. When you are traveling in the city, you can have buses, you can travel in minibuses, in trolley buses, in mini cabs, trains and buses bhi available hai interstate, and jaise India mein hota hai Ola Uber, us tarah se radio taxis bhi available. Now let's come to Orenburg State Medical University. So Orenburg State Medical University was established in 1944. Okay, so it is a very old university. Okay, then it was named as Orenburg State Medical Institute. Then it was named as in 1994, after the USSR was disintegrated, came to be known as Orenburg State Medical Academy. And 2014, it got the status of university. So now it is Orenburg State Medical University. Orenburg State Medical University has been ranked the second best medical university of Russia as per Forbes. So क्या ऐसी क्वालिटीज हैं, क्या ऐसी चीजें हैं जो ओरेनबर्ग को सेकंड बेस्ट मेडिकल यूनिवर्सिटी ऑफ रशिया बनाती है? सो आज हम उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, एंड आई विल लेट यू नो कि क्यों ओरेनबर्ग स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी आपकी एमबीबीएस के लिए एक अच्छा ऑप्शन है. सो द साइंटिफिक एंड रिसर्च वर्क इज कैरिड आउट इन फंडामेंटल एंड अप्लाइड स्टडीज. वहां पे आपका जो रिसर्च वर्क है उसके ऊपर काफी फोकस दिया जाता है. Almost every department has a student scientific society. आप अपनी पढ़ाई के दौरान अगर आप suppose आपका interest है किसी भी topic के अंदर, आप उसके ऊपर research work भी साथ साथ कर सकते हैं.
एंड इवन व्हेन योर पेपर्स कैन आल्सो गेट सिलेक्टेड, आप नेशनल इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपने पेपर प्रेजेंट कर सकते हैं, पेटेंट करवा सकते हैं उनको, राइट? सो यू गेट एम्पल अपॉर्चुनिटीज फॉर योर रिसर्च वर्क. दे हैव एडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर टू कैरी आउट ऑल द रिसर्च वर्क. जो भी उसके अंदर आपको इंफ्रास्ट्रक्चर में, नॉट ओनली बिल्डिंग्स बट जो भी आपको सिस्टम्स के रिक्वायरमेंट है वहाँ पे, आपको टेक्नोलॉजीज की रिक्वायरमेंट है वहाँ पे, माइक्रोस्कोप्स चाहिए होते हैं या कुछ केमिकल रिएजेंट्स चाहिए होते हैं, लैब्स चाहिए होती हैं, वो सभी कुछ अवेलेबल है वहाँ पे. सो रिसर्च वर्क इज वेरी मच डेवलप्ड इन ओरेनबर्ग स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी. द मैनेजमेंट ऑफ यूनिवर्सिटी सपोर्ट्स कॉमन इनोवेटिव इंटरनेशनल प्रोजेक्ट्स, लाइसेंसिंग मैकेनिज्म एंड इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन. तो जैसे मैंने आपको बताया, जब आप रिसर्च वर्क वहाँ पे करते हैं, आप अपने जो पेपर्स होते हैं उनको प्रेजेंट कर सकते हैं, नॉट ओनली इन नेशनल बट इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस आल्सो, एंड यू कैन गेट लाइसेंसेस फॉर द सेम, पेटेंट्स फॉर द सेम, एंड यू कैन पब्लिश योर रिसर्च वर्क इन नॉट ओनली इन यूनिवर्सिटी जर्नल्स बट इन नेशनल जर्नल्स ऑफ रशिया एंड वेरियस इंटरनेशनल जर्नल्स आल्सो. ओके, एट प्रेजेंट अराउंड 1000 इंडियन स्टूडेंट्स are a part of student community at Orenburg State Medical University. So right now we have more than 1000 students who are currently studying, and 1000 I mean only from India. Apart from that we have 4500 more students, but we have 1000 more students from India itself. So the faculty of general medicine, jo aapka MBBS ka jo course hai, ye 5.8 years ka course hai, right? जनरल मेडिसिन की आपको डिग्री इसमें से मिलती है, एंड इट इंक्लूड्स 21,600 योर क्लास आवर्स. 47 अलग डिपार्टमेंट्स हैं ओरेनबर्ग स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी के अंदर, जहाँ पे 300 प्रोफेसर्स, एसोसिएट प्रोफेसर्स एंड डॉक्टर्स आपको पढ़ाते हैं. सो द स्टूडेंट टू टीचर रेशियो इज 7:1, विच इज अ कॉमन नॉर्म फॉर ऑल मेडिकल यूनिवर्सिटीज ऑफ रशिया. So during the 6 years of training, you will be taught on 54 subjects. So कई लोग ऐसा पूछते हैं कि इंडिया में 19 subjects हैं, रशिया में वो सभी subjects पढ़ाए जाते हैं कि नहीं पढ़ाए जाते? तो रशिया में you will get 54 subjects. 54 subjects क्यों हैं? क्योंकि जो काफी जो कुछ बड़े या complicated subjects हैं रशियन एजुकेशन में, उनको डिवाइड कर दिया गया है. जैसे इंडिया में एक एनाटमी का सब्जेक्ट है, वैसे रशिया में एनाटमी, हिस्टोलॉजी, एम्ब्रियोलॉजी के तीन अलग सब्जेक्ट्स कर दिए गए हैं. इंडिया में पैथोलॉजी एक सब्जेक्ट है, रशिया में उसको पैथोलॉजिकल फिजियोलॉजी और पैथोलॉजिकल एनाटॉमी अलग से बना दिया सब्जेक्ट. तो ऐसे कई सब्जेक्ट्स हैं जिनको डिवाइड कर दिया गया है, एंड इट हेल्प्स द स्टूडेंट्स. क्यों? क्योंकि वैसे पढ़ाई जो थोड़ी सी उनके लिए ईजी हो जाती है, राइट? सो यू विल बी टॉट 54 सब्जेक्ट्स. कई लोगों का क्वेश्चन होता है कि इंडिया की जो डिजीजेज हैं, यहाँ पे अलग तरह की बीमारियां होती हैं, वहां पे अलग तरह की होंगी क्योंकि वहाँ क्लाइमेट अलग है. तो आपके लिए बताना चाहूंगा कि इंडिया की जो बीमारियां हैं, ये जिनको ट्रॉपिकल डिजीजेस कहते हैं, उनके लिए एक स्पेशल सब्जेक्ट होता है वहां पे रशिया में, जिसको ट्रॉपिकल मेडिसिन बोलते हैं. ट्रॉपिकल मेडिसिन के अंदर वो सारी बीमारियां, जैसे इंडिया में मलेरिया होता है, राइट, चिकनगुनिया वगैरह, तो वो रशिया में नहीं होता है, लेकिन उसकी पढ़ाई जो है वो वहां करवाई जाती है. क्या मॉस्किटो का पूरा साइकिल है, सारी पैथोजेनेसिस, क्या सिम्टम्स रहते हैं, सब कुछ वहां पढ़ाया जाता है. तो ऐसा नहीं है कि वहां से आप पढ़ाई करेंगे तो आपकी कुछ बीमारियां पर्दे में रह जाएंगी या कुछ भी है, सभी बीमारियां वहां पे पढ़ाई जाती है. सो अगेन, रिसर्च के ऊपर काफी फोकस है वहां पे ओरेनबर्ग के अंदर. फ्रॉम वेरी फर्स्ट ईयर, आप पहले साल से ही, सपोज कोई बायोलॉजी के डिपार्टमेंट में, एनाटॉमी के डिपार्टमेंट में, हिस्टोलॉजी के डिपार्टमेंट में आप कोई रिसर्च करना चाहते हैं, यू आर मोस्ट वेलकम टू पार्टिसिपेट इन दीज स्टूडेंट साइंटिफिक सर्कल्स. सारा इंफ्रास्ट्रक्चर यूनिवर्सिटी के पास है टू कैरी आउट ऑल द रिसर्च एक्टिविटीज, एंड जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होती है, ठीक है, उसको सेफ गार्ड करने के लिए, उनको पेटेंट करने के लिए वो सभी चीजें इम्प्लीमेंट की गई हैं, सो दैट स्टूडेंट्स एक खुले दिमाग से, खुली सोच के साथ अपना रिसर्च वर्क कैरी आउट कर सके. यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट्स और टीचर्स ने मिला के 350 से ज्यादा पेटेंट लिए होंगे अलग अलग रिसर्च फील्ड्स के अंदर. सो लोग कहते हैं वहाँ प्रैक्टिकल ट्रेनिंग रशिया में होती है, नहीं होती. सो आई वुड लाइक टू टेल यू कि प्रैक्टिकल के मामले में रशिया में किसी भी तरह की कोई कमी नहीं बरती जाती.
वहां पे, जैसे वहां पे ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ थ्योरी ही पढ़ाई जाएगी, सेकेंड थर्ड ईयर से वट एवर क्लिनिकल सब्जेक्ट्स यू हैव, वो सभी क्लिनिकल सब्जेक्ट्स जो हैं वो हॉस्पिटल्स के अंदर कैरी आउट होते हैं. सभी हॉस्पिटल्स जो हैं रशिया में, जैसे सपोज इस यूनिवर्सिटी के अंदर 18 क्लिनिकल बेसिस हैं. क्लिनिकल बेसिस में मतलब एक रीजनल हॉस्पिटल है वहाँ पे, सिटी हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पे, क्लिनिकल रेलवे क्लिनिकल हॉस्पिटल्स, पॉली क्लिनिक्स, मेटर्निटी होम्स, डेंटल क्लिनिक्स, ऑन्कोलॉजी मतलब कैंसर के लिए एक हॉस्पिटल है अलग से, स्किन डिजीजेस के लिए हॉस्पिटल है, इन्फेक्शियस डिजीजेस के लिए हॉस्पिटल है, ट्यूबरकुलोसिस के लिए अलग से हॉस्पिटल्स हैं. सो देर आर डिफरेंट हॉस्पिटल्स वेयर देर आर डिफरेंट टीचिंग डिपार्टमेंट्स ऑफ द यूनिवर्सिटी. एंड स्टूडेंट्स को जब कोई बीमारी के लिए, सपोज इनका कोई मैं कहूँ मेडिसिन की क्लास चल रही है, ठीक है, मेडिसिन के अंदर आपको पढ़ाई जाती है एक्सपाइजेड कोई भी डिजीज पढ़ाई जाती है. सो यू आर शोन अ पेशेंट, उसमें उस डिजीज का जो भी पेशेंट है हॉस्पिटल के अंदर, एंड देन यू आर टॉट सिम्टम्स ऑन द पेशेंट कि उस पेशेंट को क्या क्या सिम्टम्स हैं, और ये सब चीज़ें आपको बुक के अंदर लिखे हुए हैं. सो प्रैक्टिकल बेस्ड ट्रेनिंग वहाँ पे है, राइट. ये देखिए, मतलब कई लोग कहते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पे अच्छा नहीं है. सो दे हैव प्रिटी बिग हॉस्पिटल्स, राइट, दे हैव गुड नंबर ऑफ क्लिनिक्स, मटर्निटी होम्स, पीडियाट्रिक हॉस्पिटल्स, एवरीथिंग इज अवेलेबल देयर, एंड एन नंबर ऑफ पेशेंट्स आर अवेलेबल. सो प्रैक्टिकल नॉलेज में कहीं पे भी कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाता है. अब बिफोर गोइंग टू द क्लिनिक्स, आपको पहले मतलब पेशेंट्स के ऊपर आपको जाके कोई भी मैनिपुलेशंस करनी हो या फिर आपको कोई भी प्रोसीजर्स कैरी आउट करने हो, उससे पहले आपको एक सिमुलेशन सेंटर वहाँ यूनिवर्सिटी के अंदर है, जहाँ पे मैनिकेंस हैं, जहाँ पर रोबोट्स हैं, जहाँ पे आपको वो सारे प्रोसीजर्स पहले मैनिकेंस पे करवाए जाते हैं, राइट. जैसे आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं कि CPR दे रहे हैं उनको, या फिर ये एम्बुलेंस में, इमरजेंसी मेडिसिन में कोई भी ऐसी चीजें हैं, या फिर ये न्यूबॉर्न बेबी को केयर को लेके है. सो ये सभी जो स्किल्स हैं वो आपको सिमुलेशन सेंटर के अंदर प्रोवाइड की जाती हैं, सो दैट व्हेन यू गो एंड यू टॉक टू द पेशेंट्स और यू आर टू लाइक परफॉर्म सर्टेन मैनिपुलेशंस ऑन द पेशेंट्स, तो आपका जो है वो सभी स्किल्स आपके पास होती हैं एंड यू आर कॉन्फिडेंट टू अप्रोच द पेशेंट्स, राइट. सो ये सिमुलेशन सेंटर जो है, यहाँ पे आपको सिमुलेशन मेडिसिन जो है आपको फर्स्ट ईयर से ही पढ़ाई जाती है, क्योंकि सेकेंड थर्ड ईयर से जैसे मैंने आपको बताया योर प्रैक्टिकल पार्ट विल स्टार्ट एंड यू विल हैव टू गो टू हॉस्पिटल्स एंड यू विल हैव टू लाइक डील विद द पेशेंट्स, ओके. सो डिग्री जो है, लोग कहते हैं कि यहाँ से डिग्री करने के बाद डिग्री इज रिकॉग्नाइज ऑल ओवर द वर्ल्ड, ओके. डिग्री जो है ये पूरे दुनिया में रिकॉग्नाइज्ड है. वो कैसे, कि आपके जो यूनिवर्सिटी है ये MCI मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया से रिकॉग्नाइज्ड है. वर्ल्ड डायरेक्टरी ऑफ मेडिकल स्कूल्स, जिसको WHO की लिस्ट भी बोलते हैं, WHO की जो लिस्ट है ऑफ मेडिकल स्कूल्स, उसमें ये डिग्री मतलब जो यूनिवर्सिटी है वो लिस्टेड है. सो इसका मतलब क्या होता है कि सपोज अगर आप यहां से डिग्री कंप्लीट करके आते हैं तो आप पूरे वर्ल्ड में किसी भी कंट्री में जा सकते हैं, उनका लाइसेंसिंग एग्जाम दे सकते हैं. आप उस लाइसेंसिंग एग्जाम को देने के लिए आप क्वालिफाइड कह सकते हो या फिर ऑथराइज्ड हो, तो आप वहां के एग्जाम देके वहां प्रैक्टिस कर सकते हैं, राइट. अब कई स्टूडेंट्स मुझसे भी पूछ रहे हैं कि इज शिव प्रसाद का एक क्वेश्चन आया है कि इज नीट क्वालिफाइंग मैंडेटरी. सो शिव, एज पर द लेटेस्ट गाइडलाइंस बाय हाई कोर्ट, जो एक केस फाइल हुआ था, आई होप आप सभी लोग उसके लिए अवेयर होंगे. सो यू कैन गेट एडमिशन if you have not qualified your NEET exam this year, and you can qualify your NEET exam in next year 2021 ke andar aapko qualify karna hoga. So right now we are accepting admissions and aap admission le sakte hain whether you are NEET qualified or not, but yes, you will have to qualify your NEET exam in
नेक्स्ट ईयर इन 2021। सब लोग बोलते हैं कि ये जो एमसीए का एग्जाम होता है वापस आके, ये क्लियर कैसे करेंगे, राइट? सबसे बड़ा कंसर्न तो यही होता है, फॉरेन में नहीं जाना है। क्यों? क्योंकि ये एमसीए का एग्जाम देना पड़ेगा, तो उसके लिए एमसीए का जो एग्जाम है उसकी कोचिंग वहां पे यूनिवर्सिटी में दिलवाई जाती है। यहां से प्रोफेसर इंडिया से जाते हैं रशिया में ओरेनबर्ग स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी में, एंड वहां जाकर इनको कोचिंग प्रोवाइड की जाती है, ठीक है? तो आपको जो आपका स्टडी के दौरान, व्हाइल यू आर स्टडिंग देयर, आपको वहां पे मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के एग्जाम की कोचिंग दी जाएगी, एंड यू विल बी एबल टू कवर ऑलमोस्ट द होल सिलेबस ड्यूरिंग योर स्टडी इन रशिया। इसके अलावा जो भी एमसीए के क्वेश्चन बैंक्स हैं या जो उनके टेस्ट्स हैं या फिर क्वेश्चंस हैं, वो यूनिवर्सिटी में जो आपके एग्जाम्स हैं उनके अंदर, आपके करिकुलम के अंदर इनकॉर्पोरेट किए जाते हैं। सो आपके जो एमसीए की जो तैयारी है वो साइड बाय साइड चलती है, और इसका रिजल्ट जो है वो ये है कि जब हमारा फर्स्ट बैच लास्ट ईयर ज्वाइन, मतलब वहां से ओरेनबर्ग स्टेट यूनिवर्सिटी मेडिकल यूनिवर्सिटी से जब पास आउट हुआ है, तो ऑलमोस्ट 50% ऑफ आवर ग्रेजुएट्स क्लियर्ड द एमसीए एग्जाम इन देयर फर्स्ट अटेम्प्ट, ठीक है? तो एमसीए एग्जाम के लिए आपको पता होना चाहिए कि देयर आर एन नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स, आप जितनी बार मर्जी दे सकते हो, साल में दो बार होता है, एंड यू हैव टू स्कोर 50% मार्क्स। अब इस यूनिवर्सिटी के काफी इंटरनेशनल टाइप्स हैं। इंटरनेशनल टाइप से क्या फायदा होता है कि सपोज वहां पे कोई, सपोज जैसे यूरोप में किसी यूनिवर्सिटी के साथ टाइप है, वहां पे जो रिसर्च वर्क हो रहा है उसकी इंफॉर्मेशन हमारे स्टूडेंट्स को मिलती है, वहां से टीचर्स आते हैं यहाँ पे बच्चों को लेक्चर्स देते हैं, यहाँ से टीचर्स जाते हैं वहां पे, वहां से कुछ ना कुछ नई टेक्निक सीख के आते हैं। तो एक कहते हैं ना, टेक्नोलॉजी का भी इसमें डेवलपमेंट होता है, नॉलेज का भी डेवलपमेंट होता है। इस तरह से मतलब इंटरनेशनल टाइप से क्या होता है कि इंटरनेशनल एक्सपोजर मिलता है जब आप वहां पे पढ़ रहे हैं। तो ओरेनबर्ग स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी के टाइप्स हैं लैटविया में, रीगा यूनिवर्सिटी के साथ, बेलारूस में, इंडिया में इवन वी हैव अ टाइप विद सुमंदी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी फ्रॉम वडोदरा, यूएस में टाइप्स हैं, इजिप्ट में, पोलैंड में, चाइना में, उज्बेकिस्तान, अर्मेनिया, ताजिकिस्तान, इटली, कजाकिस्तान। सो बहुत सारे इंटरनेशनल टाइप्स हैं, और इसकी हेल्प क्या मिलती है इसमें आपको, टीचर्स को फैकल्टी एक्सचेंज के लिए, स्टूडेंट एक्सचेंज के लिए, कि यहाँ से स्टूडेंट जाते हैं शॉर्ट प्रोग्राम्स के लिए वहाँ पे, वहाँ से स्टूडेंट्स शॉर्ट प्रोग्राम के लिए यहाँ पे आते हैं। तो अलग अलग तरह के टाइप्स हैं जिससे यूनिवर्सिटी में, नॉट ओनली यूनिवर्सिटी के लिए बट स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत बड़ा बेनिफिट है कि उनको अलग नई चीजें आउट ऑफ द करिकुलम सीखने को मिलती हैं, एंड दे गेट इंटरनेशनल एक्सपोजर। दे इवन हैव अ टाइप विद अ लिंकन अमेरिकन यूनिवर्सिटी विच इज ऑल्सो मेडिकल यूनिवर्सिटी लोकेटेड इन साउथ अमेरिका। सो यूनिवर्सिटी के जो डेलीगेशन है वो टाइम टू टाइम इंडिया आते रहते हैं, लेकिन इस बार कोविड है इसलिए वो लोग नहीं आ पाए हैं, बट येस यूनिवर्सिटी इज वेरी हेल्पफुल एंड दे आर वेरी कीन टू प्रोवाइड इंडियन स्टूडेंट्स विद ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन, एंड द रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ यूनिवर्सिटी इंक्लूडिंग डीन, चांसलर एंड वेरियस अदर प्रोफेसर्स ऑफ द यूनिवर्सिटी हैव विजिटेड इंडिया टू प्रोवाइड फर्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन अबाउट द यूनिवर्सिटी एंड द फैसिलिटीज टू ऑल द इंडियन स्टूडेंट्स। ऐसे ही एक हमारा टाइप है ओरेनबर्ग स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी का मैक्स हॉस्पिटल के साथ। अब आपको क्या होता है कि व्हेन यू कम बैक इन योर समर वेकेशंस, वहां पे सेमेस्टर सिस्टम होता है, तो सितंबर टू जून इज योर सेमेस्टर्स, टू सेमेस्टर्स होते हैं वहां पे, तो जुलाई एंड अगस्त इज योर हॉलीडेज एंड यू हैव टू कम्प्लीट अ इंटर्नशिप प्रोग्राम कह सकते हो, ऑब्जर्वरशिप कह सकते हो। तो उसके लिए हमारा टाइप है विद मैक्स हॉस्पिटल इंडिया में आके यू कैन गो फॉर योर ऑब्जर्वरशिप, एंड आपको एक इंडियन हॉस्पिटल्स के साथ आपका एक मतलब एक्सपोजर मिलता है, इंडियन पेशेंट्स को आप वहाँ पे देख सकते हो। तो ऐसा टाइप किसी और यूनिवर्सिटी का, किसी भी हॉस्पिटल से नहीं है, सिर्फ ओरेनबर्ग स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी का। सो इट गिव्स यू एडेड एडवांटेज कि आप रशिया में पढ़ते हुए अपनी छुट्टियों के अंदर इंडिया के हॉस्पिटल्स और इंडिया के पेशेंट्स को आप देख सकते हो। तो आपको एक सिस्टम, इंडिया में क्या चलता है, पेशेंट्स कैसे होते हैं, वो सब कुछ आपको जो है वो अपनी स्टडी के दौरान समझ आएगा। एंड माइंड इट, नो अदर यूनिवर्सिटी हैज अ सिमिलर काइंड ऑफ टाइप विच ओरेनबर्ग स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी हैज विद मैक्स हॉस्पिटल। स्टूडेंट लाइफ एट ओआरएस, सी
पढ़ाई एक अपनी जगह है, लेकिन आपको 6 साल एक यूनिवर्सिटी में जाके रहना है, एक फॉरेन जगह पे जहाँ पे आप एक कभी भी नहीं गए और आपके लिए बिल्कुल नई है वो जगह. सो यू हैव टू सी दैट यू शुड बी कंफर्टेबल वाइल स्टडिंग देयर, राइट? आपका वहाँ पे कंफर्टेबल होना बहुत जरूरी है. तो ओरेनबर्ग के अंदर कल्चरल लाइफ इज वेरी वेल डेवलप्ड. हम लोग वहाँ पे इंडियन फेस्टिवल्स वहाँ पे सेलिब्रेट किए जाते हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम रिलीजियस फेस्टिवल्स टू आर नेशनल फेस्टिवल्स, ऑल आर बीइंग सेलिब्रेटेड विद इक्वल एंथुसियाज्म इन ओरेनबर्ग स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी. फेस्टिवल्स लाइक दिवाली, होली, ईद, नवरात्रि, पोंगल और ऑलमोस्ट सभी फेस्टिवल्स वहाँ मनाए जाते हैं, इंक्लूडिंग रिपब्लिक एंड इंडिपेंडेंस डे ऑफ इंडिया. सो भुवना का एक क्वेश्चन आया है कि सर, आफ्टर कंप्लीटिंग ग्रेजुएशन इन रशिया, कैन वी कम बैक एंड वर्क इन इंडिया? यस, डेफिनेटली, आफ्टर कंप्लीटिंग योर ग्रेजुएशन इन रशिया और इन ओरेनबर्ग स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी, यू कैन कम बैक. यू हैव टू अपियर फॉर योर फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट एग्जामिनेशन. यू क्लियर दैट एग्जाम एंड आफ्टर दैट यू आर एलिजिबल टू वर्क हियर इन इंडिया इन एनी प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर. यू कैन अप्लाई फॉर योर पीजी कोर्स ऑल्सो. यू कैन ओपन योर ऑन क्लिनिक्स और योर ओन हॉस्पिटल्स. ओके, सो भुवन, आई थिंक दैट आंसर्स योर क्वेश्चन, दैट आफ्टर कंप्लीटिंग ग्रेजुएशन इन रशिया यू कैन कम बैक एंड वर्क इन इंडिया, प्रोवाइडेड यू क्लियर द फॉरन मेडिकल ग्रेजुएट एग्जामिनेशन. So we also have annual day celebrations in Orenburg where students, they showcase various cultural dances, folk dances, and not only Indian students but Russian guests are also present there, and we show them the culture of India, of different parts of India. Okay, so कई लोग बोलते हैं कि हमें क्या पता वहां पे फैसिलिटीज कैसी हैं कैसी नहीं. सो एवरी ईयर वी ऑर्गेनाइज ट्रिप्स ऑफ पेरेंट्स. पेरेंट्स जो हैं वो रशिया जाते हैं वो, और यहाँ पे मैं फोटो में देख रहे हैं कि ओरेनबर्ग भी गए हैं. दे सी द कैंपस, दे सी द यूनिवर्सिटी, दे सी द हॉस्टल्स, एंड वंस दे आर सेटिस्फाइड दे कैन सेंड देयर चिल्ड्रन देयर. सो कभी भी आप आपके पेरेंट्स वहां विजिट कर सकते हैं एंड सभी फैसिलिटीज का या यूनिवर्सिटी का मुआयना कर सकते हैं, राइट? सो बिगेस्ट कंसर्न कि यू कैन नॉट हैव रशियन फूड, राइट? यू आर लाइक हैबिचुअल ऑफ हैविंग इंडियन फूड ओनली. सो वी हैव आवर मेस फैसिलिटी इन द होस्टल, राइट? सो वी हैव शेफ्स फ्रॉम इंडिया सो दैट स्टूडेंट्स कैन बी सर्व विद इंडियन डिशेस, एंड वी मेंटेन standards of quality and hygiene in the mess. Both vegetarian and non-vegetarian meals are available in the mess. So equal emphasis is being given to your sports also. So we have a very big sports complex, Hippocrates, in the university campus, which was opened in 2013. So we propagate a healthy lifestyle and sportsmanship in our students. So all our students, while they are studying in Orenburg State Medical University, they can take part in various sport championships. If you're interested in volleyball, football, athletics, we also have a state-of-art gym. So you can take part in any sport activities. And कई लोग हमारे इंडिया में क्रिकेट इज अ रिलीजन, राइट? तो क्रिकेट भी आप लोग खेलते होंगे. सो वी ऑर्गेनाइज, इट इज नॉट अ नॉट प्लेड इन रशिया, बट वी ऑर्गेनाइज अ एनुअल क्रिकेट टूर्नामेंट फॉर ऑल आवर स्टूडेंट्स फ्रॉम इंडिया, राइट? भुवना सर, वी इंडियंस डोंट वी फेस एनी लैंग्वेज प्रॉब्लम देयर इन रशिया? सो यू आर टेकिंग एडमिशन इन कंप्लीटली इंग्लिश मीडियम, सो ऑल योर स्टडी विल बी इन इंग्लिश, बट यू आर टॉट रशियन लैंग्वेज फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे. आपको पहले दिन से ही रशियन लैंग्वेज सिखाई जाती है, स्टार्टिंग फ्रॉम ए बी सी डी, राइट? सो फर्स्ट ईयर यू आर टॉट जनरल रशियन लैंग्वेज विच इज रिक्वायर्ड फॉर यू टू गो टू द मार्केट सपोज, और टू ट्रैवल हियर एंड देयर, गो टू द मॉल फॉर सम शॉपिंग, फॉर बेसिक ग्रोसरी शॉपिंग और समथिंग लाइक दैट. एंड फ्रॉम सेकेंड ईयर यू आर टॉट मेडिकल टर्मिनोलॉजी, अप्लाइड रशियन लैंग्वेज. यू आर नॉट नेवर टॉट रशियन लिटरेचर, but you will be taught suppose medical terminology, dialogue of a patient with doctor,
various diseases and their symptoms. Because once you go to the clinics after third year, right? So you will have to talk to the patients. You have to take their case history, and not all patients can speak English. Majorly don't speak English. So you have to know it. But yes, from the very first day, you are taught Russian language. And till the time, all your education is being done in English, so you won't face any problems. So if you have any problems, the senior students, they help you out. Or there are Indian student representatives who help all the students while they are studying their MBBS in Orenburg State Medical University. So you won't face any kind of problem there. So yes, our students have been part of university badminton teams. They take part in athletics. They have won various medals in basketball and in other sports activities also. Okay. So yes, especially for Indian students, we have been organizing screening of various films in the local cinema theaters, so that kabhi kabhi to chahiye na ki koi films bhi wahan pe dekhe. So yes. So Kapadir is asking, is it government institute? Yes, it is Orenburg State Medical University. So it is a state medical university. It is a government university. Okay. So yes, apart from that, how old is it? So I think you have joined a bit late. It was organized in 1944. So it is a 76-year-old university. Okay. So hostel, there are three hostels of the university, number 1, 2, and 3. Two blocks are located within the campus. So this is a university hostel which is located inside the campus. Okay. Almost 900 Indian students live in this hostel. So the layout of the hostel is that there are block systems. There are a block has four rooms with attached toilet, washroom, and a sink. And these kinds of blocks are there. So there are two big rooms with three people and two small rooms with two people. Mr. Dinesh Hasija is asking, safety concern for girls. Sir, for us, every student going to Orenburg State Medical University, we equally care for their safety. We have somewhere around 40% girl students staying in our hostels. So once you go abroad, you are an international student, right? So aapki wahan safety ke liye, we have 24 hours CCTV monitoring outside and inside the hostel premises. Plus wahan pe hostel ke andar entry is only with your document. Electronic entry system, you are issued student cards, and with your student card you can enter. Nobody from outside can enter the hostel building. We have specific time frames when you should come back to the hostel. Ki raat ko 10 baje ke baad aap bahar nahi ja sakte hain, and 11 baje tak aapko sabko wapas aa jana hai hostel ke andar. So we strictly maintain that if you are coming late, so then you have to write an explanation and it will be given in the dean office. Okay, so police patrolling wahan pe hoti hai 24 hours. We have hostel attendants who are living in the hostels. So for safety, we are taking almost all the precautions, all the measures to ensure safety of everybody, not only girls but boys also. Okay, how much score you require in NEET? You have to qualify your NEET exam. This year the score will be visible once our results come out, but last year the qualifying marks were 134. But yes, this year if you don't qualify your NEET exam, then also you can go there. Okay. So yes, there are three blocks on a floor and a common kitchen for all of them. Okay. So these are the glimpses of rooms of hostel and the gym facility that is present in the sports complex, which we saw in previous slides. Okay. Bhuvana is asking, sir, what about vacations? It is only once in a year. I mean, we can only come to India yearly once. Yes, there are vacations, like there are two vacations, to be honest. One is like at the end of each semester. So at the end of first semester, you get only small, like 2 weeks vacation. So if you want, you can come back at that time also. But people usually don't come because for 2 weeks, it is not
like good spending 35,000-40,000 rupees or 50,000 rupees on your tickets and coming here just for 2 weeks, and then your next semester is about to begin. So students, they come in the month of July and August when you get 2 months of vacations. Okay, so you can come twice a year in your vacations. But if you have any emergency at home, people, they come for a marriage function also for a week or 10 days, or there is some other emergency, so you can take permission from the dean office and you can come to India. Okay, so this is a university campus. So I'm so sorry for my poor artwork, but yes, I wanted to show you actually how it looks. So it is a screenshot from a Google map, right? This is the university campus. This is the sports hall that we were talking about. Okay, this is a university canteen. This is the hostel, the two buildings that we saw just now, hostel number 3. This is one of the academic buildings of the university. Okay, so this is the university campus, and there are other academic buildings located in different parts and hospitals located again across the city. Okay, so once again you can see how beautiful it looks in winters. So what is the average temperature? Kabadir, I have discussed it, so I request you from next presentations kindly join on time. So average temperature in winters, it's somewhere around -20. It goes to -20, but I don't mean that the whole winters from November to February it will be -20. Average winter temperature is somewhere around -5 to -10. Okay, and few days it can be -20 and even beyond that, but in summers it can go to 40 degrees also. So yes, average summer temperature somewhere around 30-35 degrees. Okay, Dinesh, hostel, yes, hostel is combined for girls and boys, but yes, we have made separate arrangements keeping in the girls and boys ke hame alag karna hota hai. So what we have done is we have kept separate floors for girls and separate floors for boys. Okay, or we keep separate blocks for girls and separate blocks for boys. So we have a separate arrangement for girls and boys in the hostel. So this is a second hostel which is privately managed by Roos Education, which is located near the biggest mall of Orenburg, Armada Mall. So here two types of rooms are available. You can get private rooms also, where you have two people living in a room with attached toilet, and you can get dormitory type hostels where you will be 4 or 6 or 8 people in a big room, okay, with common toilets and washrooms at the end of the floors. So these are a few photographs of the university, of the hostel. Okay, so a corridor, this common washroom. So this is on the left is a private room where you can see a room for attached kitchen, toilet and washroom. Okay, so these kinds of hostels are there. So I have told you that we have student representatives. So once you reach there, you will be received at the airport, you will be provided meals, you will be provided transport from airport to the university hostel, you will be provided accommodation, which will be the room will be ready, you will help you in providing the beddings which will be allotted. Wahan pe beddings allot hoti hai to pehle se wo karwa ke rakh lete hain. We provide you internet connectivity or a call to your parents. We assist you in various documentation procedures, police registration karwani hoti hai wahan pe, and there are several other procedures that we help you in, and we guide you in carrying out your medical checkups jo ki wahan pe pahunchne ke baad zaruri hote hain. So after arrival you have to undergo some medical checkups also. So all of that is included in the services that the Indian students representatives provide you on your first arrival. Eligibility criteria, yes, students should qualify NEET, but as per the latest notification, if you have not qualified NEET, then also you can take admission in Orenburg State Medical University, but you have to clear your NEET exam in next year, in 2021. Okay, so you should have your 50% marks in 12th class in case you are reserve candidate, 40% marks. And in NEET qualifying thing also, you have to score 50th
percentile. So last year the qualifying marks were 134. This year it can be 150, 160 because the exam was very easy, as I've heard. And in case of reserved categories, you have to score 40th percentile. So last year it was 107. So this year it can be somewhere around 120, 130. Okay. And you should be physically and mentally fit. You should have a certificate from the doctor and you can confirm your admission. The admission procedure is very simple. Once you have selected the university, you apply, you register yourselves, you get admission confirmation letter from the university, you submit your passport, visa invitation letter will be issued, your visa is stamped in the passport, we make your travel arrangements and you go to Russia for your MBBS degree. That is a very simple thing. And this year, the visa formalities will be delayed. Why? Because of the travel restrictions. International flights, I hope aap sab log jante honge ki abhi restrictions hain. So yes, once the restrictions are over, they are done with, we'll arrange for your visa and you can travel to Orenburg State Medical University. So documents required for admission, koi rocket science nahi hai. You just need your NEET result card. You need your 10th and 12th class mark sheets, passport agar aapka hai ya nahi hai, then everything is our headache. So you don't have to worry about anything else. Okay, so you just need your 10th and 12th class mark sheets and passing certificates, your passport if ready, and NEET result card. Or right now, because NEET zaruri nahi hai, so you can apply just with your 10th and 12th class mark sheets also. Thank you. So I'll again check if you have any questions, you can write to me in the chat box or in the question and answer section. So I'll just see which questions I have missed. Yes, about the fee structure. So the average jo kharcha hai, wo 22 se 25 lakh ka hai. For details of the fee structure, I request you to please call us on our student helpline number, which is 1-800-833-3338. And you can visit our website www.rooseducation.in and all the information will be available there. Okay. Scholarship option. Yes, we do have various scholarship options. Again, Mr. Dinesh, I would like to request you to please call our counselors on our student helpline number, or you can visit our website and you can apply online. Today for the Russian Education Fair, you can get a 50% discount on the processing fees also. So can we apply for admission without NEET in this university? Yes, Ms. Aparna, you can apply for admission in MBBS in Orenburg State Medical University without NEET. So please don't worry and you just applied. Will I get a Russian translator while learning the language? You will get a Russian teacher while learning the language. So you don't have to worry because all your education is being carried out in English. Okay, so you don't need a translator for that. And by the time you go to the patients in your third year or fourth year, you will be well versed with Russian language. So you don't worry about anything. Okay, all your education. Is there any hidden expenses? You will be given all the expenses in writing. And before you confirm, before you go to Orenburg, you will get a stamp paper pe contract aapka likha jayega, so that neither we can ask you for anything or you don't have to pay us anything extra. So jo bhi us contract ke andar likha jayega, aapko wahi pay karna hai. Stamp paper pe aapko likh ke diya jayega sab kuch. We are not doing like other agents, other consultancies, other MBBS abroad wale jo bande jo bahar companies hain choti choti jo kaam kar rahi hain. We give you a written stamp paper pe aapko contract aapko sign hota hai aapke saath, and that contract is valid for 6 years. So there are no hidden expenses. Whatever we charge, we write you, we give you everything in writing, and you get receipts for all your payments. Okay. So there are few questions in the question and answer box also. Megha Shri Nandani has asked, I am able to get admission in India. So in your opinion, education would be better in India or Russia? So for all the students who are watching this, education, if you are getting a seat in India, this is the best option. You don't have to think about anything else.
इफ यू आर गेटिंग अ सीट हियर इन इंडिया यू शुड ग्रैब इट यू शुड नॉट मिस द चांस रशिया इज द आई वुड से अ बेस्ट ऑप्शन फॉर दोज स्टूडेंट्स हु डू नॉट गेट अ सीट इन इंडिया ओके सो इफ यू आर गेटिंग अ सीट हियर इन इंडिया यू शुड ग्रैब इट यू शुड नॉट मिस द अपॉर्चुनिटी लास्ट डेट फॉर एडमिशन प्रोसीजर अपर्णा इट डिपेंड्स ऑन द अवेलेबिलिटी ऑफ सीट्स इफ द सीट्स आर अवेलेबल द एडमिशन विल बी कैरिड आउट सपोज इफ द सीट्स डू नॉट फिल वी विल कैरिड आउट इन द मंथ ऑफ अक्टूबर ऑल्सो बट सपोजेडली इन टूडेज एजुकेशन फेयर और बाय टुमारो इफ द सीट्स गेट फुल सो टुमारो वुड बी द लास्ट डेट सो वी हैव limited number of seats only 250 seats for this year and we already have 182 admissions so we have 70-80 admissions so it depends on when the students apply for those seats okay so there is no such last date it depends on the availability of seats loan facility is available we will provide you with all the guidance regarding loan yes there are few documents as prescribed by the banks सो आपको वो हॉस्पिटल आपके वो जो बैंक्स जो आपके डॉक्यूमेंट्स देंगे आपको वो डॉक्यूमेंट्स अरेंज करने होंगे एंड यस यू कैन अप्लाई फॉर लोन आल्सो बिकॉज इट इज अ गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी एंड देर आर नो सच व्हाट यू से बहुत से स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं लोन पे सो यू डोंट हैव टू वरी अबाउट दैट इज वाईफाई इनसाइड हॉस्टल स्ट्रांग और एल्स वी हैव टू गेट आवर ओन वाईफाई द वाईफाई इज वेरी स्ट्रांग प्रोवाइडेड आपको किस काम के लिए वो यूज करना है पढ़ाई के हिसाब से लोग अपने पेरेंट्स से बात करने के हिसाब से या नॉर्मल जो भी आपकी रहना है जो भी नॉर्मल यूज के हिसाब से इट इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग वाईफाई इनसाइड द हॉस्टल एंड द यूनिवर्सिटी कैंपसेस ओके मोनिश्का जी पूछ रही है व्हाट अबाउट गर्ल सिक्योरिटी इन हॉस्टल सो यस मैम आई वुड लाइक टू रिपीट दैट गर्ल सिक्योरिटी के लिए वी हैव ऑल द सिक्योरिटी मेजर्स इन प्लेस हम लोगों के वहां पे जो हॉस्टल्स के अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल रिस्ट्रिक्टेड एंट्री है दैट इलेक्ट्रॉनिक आपको कार्ड दिए जाते हैं आप वो कार्ड के हिसाब से आपका जो है वो गेट खुलता है राइट सो आप जा सकते हैं अंदर एंड नोबडी फ्रॉम आउटसाइड कैन एंटर विदाउट परमिशन फ्रॉम द हॉस्टल अथॉरिटीज नंबर वन नंबर टू सीसीटीवी सर्वेलेंस सभी हॉस्टल्स के अंदर अंदर और बाहर अवेलेबल है सो यू डोंट हैव टू वरी 24 hours मॉनिटर किया जाता है पुलिस पेट्रोलिंग वहां पे हॉस्टल्स के अंदर होती है देयर इज ऑलवेज अ सिक्योरिटी गार्ड इनसाइड द हॉस्टल ओके एंड टाइमिंग्स कि वहां पे रात को 10 बजे के बाद किसी को बाहर नहीं जाने दिया जाता एंड यू हैव टू कम बैक इन द हॉस्टल्स आल्सो इन टाइम इफ यू आर गेटिंग लेट तो वो डीन ऑफिस में आपकी कंप्लेंट की जाती है एक्सप्लेनेशन सो दिस इज ऑल अबाउट द गर्ल सिक्योरिटी अगर आपके कोई और भी डाउट्स हैं यू कैन आस्क do we get Indian food there or we need to self cook there are two options both the options are available you can get your Indian food also aapke wahan pe Indian mess organized hai hostels ke andar aur agar aap chahte hain apna khud ka khana banana then also kitchens are provided so that you can cook your own food also okay repeat ke liye soche ya MBBS career chalu kar de xyz xyz it depends आपके ऊपर है वी नेवर वॉन्ट यू टू प्ली टू व्हाट यू से वेस्ट योर टाइम अपना साल मत बर्बाद कीजिए बट अगर आपको लगता है कि आपका इंडिया में एडमिशन हो जाएगा सो व्हाट यू कैन डू इज यू कैन एटलीस्ट स्टार्ट योर स्टडी अगर आपको लगता है इंडिया में एडमिशन हो जाएगा सो यू कैन कम बैक डू योर एमसीए एग्जाम सॉरी दिस योर नीट का एग्जाम दोबारा दे सकते हैं दोबारा उसमें अपियर कर सकते हैं एंड अगर आपका इंडिया में हो जाता तो अच्छी बात है नहीं तो आपका एक साल बच जाएगा उसके लिए थोड़ा सा आपको रिस्क रहेगा कितना रिस्क रहेगा वो जो फर्स्ट ईयर की जो फीस है अगर आपका इंडिया में हो जाता है तो आपको वो चुभेगी नहीं और अगर आपका नहीं होता है तो आपका साल वेस्ट नहीं होगा सो इट ऑल डिपेंड्स ऑन यू क्वालिफाइंग मार्क्स निमित पूछ रहे हैं सो अगेन आई वुड लाइक टू रिपीट इस साल नीट के साथ या बिना नीट के एडमिशन्स हो रहे हैं इफ यू हैव अप्लाइड not qualified qualified got good marks did not get good marks you can apply for admission in MBBS in Orenburg State Medical University is there any educational study material yes you can visit our website or you can give us your number we will send you our brochure on the WhatsApp और अभी आप रूस एजुकेशन फेयर के अंदर आप जा सकते हैं ruseducationfair.org Orenburg के स्टॉल पे आप जाके आप वहां से ब्रोशर डाउनलोड कर सकते हैं ओके कपड़े
मिस्टर दिनेश पूछ रहे हैं फॉर इंटर्नशिप ओनली इन रशिया और इंडिया, जो आपकी डिग्री है वहां से आपको मिल जाएगी 5.8 इयर्स के बाद। इंडिया में आपको एक एमसीए का एग्जाम देना होगा, एग्जाम के बाद आपको एक साल की इंटर्नशिप करनी होती है एंड देन यू गेट योर परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर। तो उसके लिए आपको इंडिया में ही ऑप्शन है वो पर। सो आई थिंक दैट्स इट, देयर आर नो अदर क्वेश्चंस। पेरेंट्स सेइंग कि रिपीट करें बट आई डोंट वांट टू रिपीट एनी मैसेज फॉर माय पेरेंट्स। देखिए अगर पेरेंट्स कुछ सोच रहे हैं ना तो वो आपके भलाई के लिए सोच रहे होंगे, राइट? लेकिन कई बार होता है कि करियर के लिए शायद आपको लगता है कि आपको ज्यादा अच्छे से पता है, क्योंकि देखिए पेरेंट्स के लिए ये डिसीजन बहुत मुश्किल होता है। एक तो आपको अपने से इतना दूर भेजना, राइट? और पैसा तो पेरेंट्स ने खर्च करना है, ठीक है? तो उनकी सेटिस्फेक्शन भी जरूरी है। अगर आप चाहते हैं कि हम आपके पेरेंट्स से बात करें, उनका क्या कंसर्न है, मेन तो हमें चीज वो देखनी है कि वो क्यों बोल रहे हैं आपको कि आपको रिपीट करना चाहिए। सही बात है। तो इसलिए आपको अपने पेरेंट्स की भी सुननी चाहिए, उनको आप ट्राई कीजिए, एक्सप्लेन कीजिए, उनसे पूछिए कि वो क्यों चाहते हैं कि आप रिपीट करें, और आप अपना रीजन बताइए कि आप क्यों नहीं चाहते हैं रिपीट करना, ठीक है? तो हो सकता है कहीं पे कोई एक या तो वो समझ जाएंगे या आप समझ जाएंगे, ठीक है? तो इसलिए पेरेंट्स की भी सुननी जरूरी है, और वो आपकी भलाई के लिए, जो भी आपके लिए वो क्वेश्चन या डिसीजन जो भी दे रहे हैं वो आपकी भलाई के लिए ही है। सर कैन वी गेट द इंडियन एमबीबीएस वैल्यू व्हेन स्टडीड इन अब्रॉड? यस, आफ्टर यू कंप्लीट योर एमसीए एग्जाम। इंडिया में आके आपको एमसीए का एग्जाम देना होता है, जब आप एमसीए का एग्जाम देते हैं देन यू आर इक्विवेलेंट टू इंडियन डॉक्टर्स ओनली। सो इंडियन डॉक्टर्स की तरह यू कैन गो फॉर योर प्राइवेट जॉब्स, प्राइवेट हॉस्पिटल्स के अंदर आप जॉब कर सकते हैं, यू कैन गो फॉर एनी गवर्नमेंट हॉस्पिटल, किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आप जॉब कर सकते हैं, यू कैन ओपन योर ओन क्लिनिक्स, यू कैन ओपन योर ओन हॉस्पिटल्स, यू कैन गो फॉर योर पीजी डिग्रीज ऑल्सो, यू कैन गो फॉर सर्विंग इन इंडियन आर्म फोर्सेज ऑल्सो। कई लोग हमारे आर्मी में भी डॉक्टर्स बनते हैं। और इफ यू वॉन्ट टू गो अब्रॉड समवेयर, सपोज इन US, UK, Canada, Australia, किसी भी कंट्री में इफ यू वॉन्ट टू गो, यू कैन गो देयर, यू आर एलिजिबल टू अपियर फॉर देयर स्क्रीनिंग टेस्ट एंड प्रैक्टिस देयर एज अ डॉक्टर, बिकॉज द यूनिवर्सिटी इज ग्लोबली रिकॉग्नाइज्ड, ठीक है? कैन यू एक्सप्लेन द करिकुलम ऑफ रशिया एंड इंडिया? ऑलमोस्ट सेम है XYZ, आपने थोड़ा सा लेट कर दिया। आज शाम को हमारा एक और सेशन होगा अबाउट अनदर यूनिवर्सिटी, और वट यू कैन डू इज यू कैन जस्ट गिव मी योर फोन नंबर और हम आपको कॉल कर लेंगे, या फिर आप हमारे स्टूडेंट हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कीजिए 1-800-833-3338 एंड यू कैन गेट कंप्लीट इंफॉर्मेशन फ्रॉम आर काउंसलर्स। ओके, सो इन द एंड आई वुड लाइक टू विश बेस्ट ऑफ लक टू ऑल द स्टूडेंट्स जिन्होंने भी इस बार नीट का एग्जाम दिया है। आई होप आपके नंबर अच्छे आए एंड यू गेट अ सीट हियर इन इंडिया एंड यू डोंट हैव टू थिंक अबाउट गोइंग अब्रॉड और टू रशिया और टू ओरिएंटल स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी। बट इन केस आपका इंडिया में एडमिशन नहीं होता है, so you can approach us, Orenburg State Medical University is the best option for you. And thank you for joining. I hope हम लोग आपके doubts clear कर पाए, आपको Orenburg के बारे में सारी guidance दे पाए. In case you have any doubts, you can always call our admission counselors on our student helpline number 1-800-833-3338. Thank you for joining. Thank you for your time. I hope to see you soon. Till then, take care. Bye-bye. Stay safe. Stay happy. Keep smiling.